खर्राटे के लिए 3 उपाय छोटे छोटे हैं। एक तो ये सिंहासन, 5 बार से कि 5 मिनट तक करवा देते हैं। खर्राटे के लिए, थायराइड के लिए, स्टोनसिल के लिए, कफ कोल्ड के लिए भी। एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये मत्स्यासन, ऐसे ये अच्छा है। त्रिकुटा ले ले, पंचकोल का काढ़ा पी ले, और सिर मंदाकिनी में दूर हो जाती है, कफकोट में दूर हो जाता है। फिर ये सर्वांगासन, फिर ये हलासन, और जो है ओबेसिटी के लिए तो जैसे एक तो ये अभ्यास बताया, और फिर एक ये लंबा करें, और हाँ देखो फिर मेदो और वेट को लौकी के जूस के साथ ले लेना। लौकी का जूस, बीपी हो तो मुक्तावटी हो उसी से ले लो, और कोलेस्ट्रॉल हो तो लिपिडोम इसी के साथ ले लो, हार्ट की प्रॉब्लम हो तो कार्डियोग्रेट या हृदयामृत इसी के साथ ले लो, प्रोस्टेट की प्रॉब्लम हो तो प्रोस्टेट, स्किन की प्रॉब्लम हो तो कायाकल्प, डर्माग्रेट, सरोगेट या ग्रिड इसी के साथ ले लो। और वेट के लिए तो ये 3 अभ्यास अद्भुत है, रोज करवा ही देते हैं हम, और इसको धीरे धीरे करके लोग अब इसका अभ्यास बढ़ा दे रहे हैं, और खुद देख रहे हैं घर में ही 250 ग्राम 500 ग्राम, और जो पूरा डाइट आदि फॉलो करते हैं, अनाज नमक मीठा आदि बंद कर देते हैं, और वेजिटेबल डाइट पर फ्रूट्स पर आ जाते हैं, तो अर्धहलासन, पादवृत्तासन, द्विचक्रिकासन लंबा करके घर बैठे आधा 1-1 किलो वजन कम कर लेते हैं। अप्रतिम।